ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਲੀਡ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਵਰਗਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ। ਢੋਲ ਤੇ ਭੰਗੜੇ ਪਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਮਾਨ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਰੱਖਿਆ ਵੀ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਵੱਡੀ ਤੇ ਖਾਸ ਖਬਰ ਆਪ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਪੰਜਾਬ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ 2022 ਦੇ ਨਤੀਜੇ ਦੇ ਰਸਮੀ ਐਲਾਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਦਫ਼ਤਰ ਦਿੱਲੀ ਅਤੇ ਸਥਾਨਕ ਦਫ਼ਤਰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਸ਼ਨ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ। ਧੂਰੀ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਸੀਟ ਤੋਂ ਆਪ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਹੁਦੇ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੀ 38,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਵੋਟਾਂ ਨਾਲ ਜਿੱਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗ੍ਰਹਿ ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਰਥਕਾਂ ਦੀ ਭੀੜ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕੌਮੀ ਕਨਵੀਨਰ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪ ਦੀ ਜਿੱਤ ਨੂੰ ਇਨਕਲਾਬ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਫੋਟੋ ਟਵੀਟ ਕਰਕੇ ਵਧਾਈ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਛੋਟੇ ਵੱਡੇ ਵੀਰ ਬਜ਼ੁਰਗ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਈਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੈਂ ਉਸ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ, ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਣ ਬਖਸ਼ਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਲੜਾਈ ਸੀ, ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਸੀ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਜਿੱਤ ਹੋਈ ਹੈ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਜਿੱਤ ਹੋਈ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਅੱਗੇ ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰੂੰਗੀ, ਜਿਹੜਾ ਭਰੋਸਾ ਲੈ ਕੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਲੈ ਕੇ ਹਰ ਪੰਜਾਬੀ ਨੇ ਬਾਈ ਜੀ ਦੀ ਇਸ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਨੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਲਈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਲ, ਬੁੱਧੀ, ਸ਼ਮੱਤ ਅਤੇ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਬਖਸ਼ੇ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਨਾਲ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਮੁਮਕਿਨ ਹੋਇਆ, ਸਾਡੇ ਸਭ ਦੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮਾਤਾ ਜੀ ਸਰਦਾਰਨੀ ਹਰਪਾਲ ਕੌਰ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸਭ ਦਾ ਮਾਰਗਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ। ਮਾਤਾ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂਆਂ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ, ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰੀਏ। ਹੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਬਲ ਬਖਸ਼ੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਭਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਧੰਨਵਾਦੀ ਦਾ, ਇੰਨੀ ਉਹ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੜਕੇ ਦੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰੀ ਆ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋ, ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤ ਜਿੱਤ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਾਈਆਂ ਨੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹਰਾਤਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਕਹਾਂਗੇ ਵੀ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਰਲ ਕੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਲਾਉਣਾ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਪ ਸਮਝਣਾ, ਪੰਜਾਬ ਤੁਸੀਂ ਚਲਾਉਣਾ। ਭਗਵੰਤ ਵੀਰ ਨੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਹੀ ਆ ਵੀ ਆਹ ਕੰਮ ਕਰੋ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਕਰਨਾ ਬੱਚਿਓ ਕੰਮ। ਵੀਰੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਾਣ ਦਿੱਤਾ, ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਇਹੀ ਇਹੀ ਅੱਛਾ ਸੀ ਬਸ। ਧੰਨਵਾਦ ਭਾਈ, ਧੰਨਵਾਦ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਉਹ ਸ਼ਖਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਲਾਈਨ ਢੁੱਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੂਫਾਨੋਂ ਸੇ ਆਂਖ ਮਿਲਾਓ, ਸੈਲਾਬੋਂ ਪਰ ਵਾਰ ਕਰੋ, ਮੱਲਾਹੋਂ ਕਾ ਪੀਛਾ ਛੋੜੋ, ਤੈਰ ਕੇ ਦਰਿਆ ਪਾਰ ਕਰੋ। ਸਾਰੇ ਮੱਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਪਿਛਾਂ ਨੂੰ ਧੱਕਿਆ ਸੀ, ਅੱਜ ਪੰਜਾਬੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਖੇੜਾ ਛੜਾ ਲਿਆ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਬਾਗਡੋਰ ਆਪਣੇ ਹੱਥ 'ਚ, ਆਪਣੇ ਬਾਈ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਮੁੜ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ, ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਕੀ ਇੰਨਾ ਹੁੰਜਾ ਫਿਰ ਜਿੱਤ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਹੋ ਹੀ ਗਏ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਸਭ ਦੇ ਪਿਆਰੇ, ਸਾਡੇ ਸਭ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਭਾਈ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਆਉਣ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਮਾਰਗ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ। ਇਨਕਲਾਬ, ਇਨਕਲਾਬ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਫਤਿਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਿਓ। ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬਸ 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 ਆ ਗਿਆ ਜੀ, ਠੀਕ।
फतेह प्रवान करो। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। पंजाबियो, सब तो पहला कोने कोने च दुनिया के कोने कोने च वसते पंजाबियों नू मेरे वल्लों बहुत बहुत धन्यवाद दिल दियां गहराइयां चों। कई एहो जे भी ने जेड़े इस मुहिम च आ नहीं सके, आप विदेशां च रहिंदे ने पर उन्होंने किसी न किसी सोशल मीडिया राही जां किसी होर तरीके नाल इस जंग दे विच हिस्सा पाया। पंजाब नू दुबारा पंजाब बनाउण दी जंग दे विच जिथे जिथे भी वह वसदे ने उन्हां दी तंदुरुस्ती की अरदास करदे आ ते उन्हां दा बहुत बहुत धन्यवाद करदे आ। वीरो तुसी देखिया होना किन्ना चिक्कड़ सुट्टिया साढ़े ते विरोधी पार्टियां दे लीडरां ने, अरविंद केजरीवाल जी ते मैनू निजी टिप्पणियां कीतियां, घटिया शब्दावली वरती गई, बेइज्जतियां कीतियां गईयां साडियां। अज मैं इस मंच तो उन्होंने कहना चाहना थानू जिहड़ी शब्दावली है, थोड़ा पिछे हो जाओ, थोड़ा पिछे मैं इदू अगे आ नहीं सकता माइक। वीरो ये शब्दावली उन्होंने मुबारक होवे, तुसी साडे ते चिक्कड़ सुट्टिया, निजी गल्लां कीतियां परिवारां बारे होर पता नहीं की पर लोकां ने इस गल नूं नहीं मन्निया। असी तुहानूं जिहड़े साडे ते चिक्कड़ सुट्टण वाले सी, अज मैं तुहाडे जरिए तुहाडे सामने गल कहना कि असी उन्हां नूं माफ़ कर दिंदे आ, पर हुण अगे तो पौने 3 करोड़ पंजाबियों की इज्जत करनी शुरू करनी पवेगी। सब बहुत बेइज्जतियां कर लिया साडियां, तुसी साडे बजुर्ग जुत्तियां टुट गईयां, दाड़ियां चिट्टियां हो गईयां, दफ्तरां दे गेड़े मारदियां दियां, कचहरियां जांदियां दियां, तहसीलां जांदियां दियां झिड़कां खा के आउंदे आ, चलो बुढ़िया किधर मूँह चक्किया है नहीं, साहब बुधवार नूं आउणगे, साहब वीरवार नूं आउणगे, वो बुधवार वीरवार आए ही नहीं। हुण मैं तुहानूं इह कहना चाहुंदा हुण तुहानूं जाण दी लोड़ नहीं, वो बुधवार वीरवार वाले वो बुधवार वीरवार वाले साहब थोड़े पिंडां च आउणगे। दे आर पब्लिक सर्वेंट्स, उन्होंने सेवा करनी है, कट्ठे होके जिमें तुसी वोटां पाईयां उवें जिमें कट्ठे होके पंजाब चलाउणा है। पंजाबियो पहला पंजाब मोती महलां चों चलदा सी, सिसमां वाले महलां चों चलदा सी, बड़े बड़े दरवाजे बहुत उच्चियां उच्चियां कंधां वाले घरां चों चलदा सी, पर अज तो बाद पंजाब पिंडां चों चलूगा, वार्डां चों चलूगा, मोहल्लियां चों चलूगा, शहरां चों चलूगा। पंजाब थोड़ा है, असीं कोई रजिस्ट्री नहीं कराई इन्हां दे नाम, पंजाब थोड़ा। अज मैं थोनू कहिंदा सी बत्ती दंद ने मैथों ना कहाया करो कुछ, बड़े वाल साहब हार गए, सुखबीर जलालाबाद तो गया, आदेश प्रताप कह रहा हूं पट्टी तो हार गया, कैप्टन साहब पटियाले तो हार गए, सिद्धू ते मजीठिया दोने हार रहे ने, चन्नी साहब दोने सीटा तो हार गए, लिख के दिता सी ना केजरीवाल साहब दे भी 32 ने 64 हो गए दोनों दे। सो वीरो जदों सच्चिया नीता होण सच्चिया नीता नूं मरादा हुंदिया ने। सो जेड़े जिन्हां ने वोटां पाईयां उन्हां दा धन्नवाद हैगा ही है, जिन्हां ने आम आदमी पार्टी नूं वोटां नहीं पाईयां उन्हां दा भी धन्नवाद है, क्योंकि डेमोक्रेसी है, हरेक नूं हक है अपना पक्ष रखण दा। वह इस गल्लों कदे भी आपदे मन च डर ना रखण कि असी वोटां नहीं पाईयां,
ਇਹ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬਣੂਗਾ, ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ। ਸੋ ਵੀਰੋ ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬ ਚਲਾਉਣਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਫਿਕਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਦਾ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਹਰੇ ਰੰਗ ਦਾ ਪੈੱਨ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਦੂਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਚੱਲੂਗਾ। ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਕਾਫਲਿਆਂ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਾਂਗੇ। ਆਪਾਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੀ ਭੀੜ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੰਨੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ, 200 ਮੂਹਰੇ ਆ, 300 ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਪਿੱਛੇ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਪੱਤਰਕਾਰ ਆਇਆ ਇੱਕ, ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਕੈਸਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਆਇਆ ਸੀ, ਇਤਨੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਯੂਥ ਕੇ ਤੁਹਾਰੇ ਆਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਇਤਨੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਪਿੱਛੇ ਹੈ, ਕੈਸਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਯੇ ਕੈਸਾ ਜਵਾਬ ਹੈ, ਨੇਤਾ ਲੋਕ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ ਹੋਤੇ ਹੈ ਕਿ ਯੂਥ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਹੈ। ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਵੋ ਨੇਤਾ ਨਹੀਂ ਹੂੰ ਜੋ ਨੌਜਵਾਨੋਂ ਕੀ ਭੀੜ ਕੋ ਦੇਖ ਕਰ ਖੁਸ਼ ਹੋਊਂਗਾ। ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਕਿਆ ਦਿਨ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੰਗਲਵਾਰ ਹੈ। ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿਤਨੇ ਵੱਜ ਗਏ? ਕਹਿੰਦਾ 12:30 ਵੱਜ ਗਏ ਦਿਨ ਕੇ। ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਵਰਕਿੰਗ ਡੇ ਹੈ, ਕੰਮ ਕਰਨ ਕਾ ਦਿਨ ਹੈ, ਯੇ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਇਸਕਾ ਮਤਲਬ ਯੇ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਹੈ। ਯੇ ਸੈਟਰਡੇ ਸੰਡੇ ਕੋ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਆ ਜਾਤੇ, ਮੁਝੇ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਥਾ। ਮੈਨੇ ਯੇ ਭੀੜ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਸੋਮਵਾਰ ਮੰਗਲਵਾਰ ਬੁੱਧਵਾਰ ਵਾਲੀ ਵੋ ਕੰਮ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਔਰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਟੀਕੇ ਨੇ, ਉਹ ਫਰਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ 'ਚ ਨੇ, ਉਹ ਕੋਈ ਅਚਾਨ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਦਿਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚੋਂ ਟੀਕੇ ਖੋ ਕੇ ਟਿਫਨ ਫੜਾਵਾਂਗੇ, ਕੰਮ 'ਤੇ ਜਾਓ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚ ਘਰ ਆ ਕੇ ਰੋਟੀ ਖਾਓ। ਅੱਜ ਯੂਕਰੇਨ ਦੀ ਖਬਰਾਂ ਦੇਖ ਲਓ, ਕਿੰਨੇ ਮੁੰਡੇ ਆਪਣੇ ਪੜ੍ਹਨ ਗਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਕੁੜੀਆਂ ਇੱਥੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੈਗੀ ਬਈ? ਇੱਥੇ 98% ਨੰਬਰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਪੈਸੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, 1.5 ਕਰੋੜ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਯੂਕਰੇਨ ਵਰਗਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਮੁਲਕ ਉਹ 30-30 ਲੱਖ 'ਚ MBBS ਕਰਾ ਦਿੰਦਾ, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਫਿਰ ਇੱਥੇ? ਸੋ ਹੁਣ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ, ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਠੀਕ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਘਰ ਠੀਕ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸਾਫ਼ ਕਰਾਂਗੇ, ਘਰ ਸਾਫ਼ ਵੀ ਆਪਾਂ ਝਾੜੂ ਨਾਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਦੇਖ ਕੇ ਆਇਆ ਥੱਲੇ 92-93 ਤੇ ਫਿਰਦਾ ਅੰਕੜਾ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਝਾੜੂ ਫੇਰਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਿਭਾਤੀ, ਹੁਣ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਿਭਾਉਣ ਦੀ ਵਾਰੀ ਮੇਰੀ ਹੈ। ਯਕੀਨ ਰੱਖਿਓ ਮੇਰੇ 'ਤੇ, ਮੇਰੀ ਨੀਅਤ ਮਾੜੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਯਕੀਨ ਰੱਖਿਓ। ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਪਾਂ ਪਟੜੀ 'ਤੇ ਚਾੜਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ। ਤੁਹਾਨੂੰ 1 ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਕੁਛ ਫਰਕ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣ ਲੱਗ ਜੂਗਾ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਦਾ ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੂਗਰ ਦੇ ਮਰੀਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਵੀ 20-20 ਦਿਨ ਦੇ ਭੁੱਖ ਹੜਤਾਲਾਂ ਰੱਖ ਕੇ, ਡਾਕਟਰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇਰੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਖਤਰਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਮੁਲਕ ਵਿਛਾਉਣਾ, ਫਿਰ ਖੰਭਿਆਂ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਮਹਿੰਗੇ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਬਿੱਲ ਜਿਹੜੇ ਕੱਟਦੇ ਸੀ ਉਹ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਜੋੜ ਕੇ ਪਾਰਟੀ ਬਣਾਈ, ਅਤੇ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਰਾਜ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੀਜੀ ਵਾਰ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵੀ ਆਪਾਂ ਆ ਗਏ। ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਪਹਿਲਾ ਫੈਸਲਾ ਤਾਂ ਇਹ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰੀ ਦਫ਼ਤਰ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਫੋਟੋ ਨਹੀਂ ਲੱਗੂਗੀ, ਸ਼ਹੀਦ ਆਜ਼ਮ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਔਰ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਅੰਬੇਦਕਰ, ਇੱਕ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਵਾਈ, ਦੂਜੇ ਨੇ ਆਜ਼ਾਦ ਮੁਲਕ ਦਾ ਸੰਵਿਧਾਨ ਲਿਖਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਨਤਾ ਦਿੱਤੀ, ਦੋਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋ ਲੱਗਿਆ ਕਰਨਗੀਆਂ। ਔਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹਿਸਾਬ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਇਨਕਲਾਬ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਦੇ ਨਾਅਰੇ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਨਕਲਾਬ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਦੇ ਨਾਅਰੇ ਨਾਲ ਖਤਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਆਜ਼ਮ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਆਤਮਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਉਹਨੂੰ ਸਕੂਨ ਮਿਲਦਾ ਹੋਊ। ਹੈਗੇ ਨੇ ਹਜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡਾ ਇਨਕਲਾਬ ਵਾਲਾ ਦੀਵਾ ਬੁਝਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਸਹੁੰ ਚੁੱਕਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਸੱਦਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਸਹੁੰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਰਾਜ ਭਵਨਾਂ 'ਚ ਚੁੱਕੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਸੀ ਜਾਂ ਮਹਿਲਾਂ 'ਚ ਚੁੱਕੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਸੀ, ਹੁਣ ਉਹ ਸਹੁੰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਆ ਗਈਆਂ। ਖਟਕੜ ਕਲਾਂ ਸਹੁੰ ਚੁੱਕਾਂਗੇ, ਤਰੀਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂਗੇ
खटकड़ कलापां कट करांगे, मत्था टेकांगे और आशीर्वाद लवांगे जिन्होंने 23 साल की उम्र च आपां नूं मुल्क लैके देता। तो आपां उसे मुल्क के मुख्यमंत्री उसे मुल्क के MP बने हुए हैं तो घट्टो घट्ट उन्हां नूं क्रैडिट तो देना बनता है कि जे ना होंदे तां आपां गुलाम होंदे हुण नूं। सो मेरे वल्लों सारी आम आदमी पार्टी की हाई कमांड का धन्नवाद है। मिलके काम करांगे, कई काम सानू वधिया करने आउंदे है वह दिल्ली सीख लूगी, कई दिल्ली वाले ने वधिया कीते है वह तो आपां सीख लांगे। तो मकसद सिर्फ एक ही है, पंजाब ठीक हो जाए, साढ़े स्कूल ठीक हो जाए, साढ़े हस्पताल ठीक हो जाए, सानू बिजली फ्री ते सस्ते रेटा ते इंडस्ट्री नू बिजली मिल जाए, फैक्ट्रिया नू वापस बुला लीए, खेती नू लाहेवंद धंधा बनाइए, बेरोजगारी दी लाणत नू जड़ों पट दीए, मावां भैणां सुरक्षित होण, ये साडा अपना जिहड़ा सुपना है। जी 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 स्पोर्ट्स तां मैं तां बहुत वड्डा स्पोर्ट्स लवर हाँ, मैं तां NBO तों लै के टैनिस तक मैं तो तड़के उठ के मैच देखता हाँ, जिते खड़े हो इतने वालीबाल खेडते होंने असं लावे कल नैट इतने। सो खेडां दे विच पछड़ गए, स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बनाई जाऊगी जलंधर दे विच जिथों और लगभग हरेक पिंड दे विच असी ट्रैक बनावांगे, असी स्टेडियम बनावांगे। मैं देखिया बहुत सारे मुंडे फौज भर्ती होने वास्ते रात नूं रिस्क लैके सड़क ते भजदे फिरदे हुंदे आ। एक संदौड़ कोले पिंड है उत्थे मैनूं मुंडा आया मिलन, मुंडा 19-20 साल का ते फौज भर्ती होना सी, रात नूं भज्जा जांदा सड़क ते संदौड़ मलेरकोटे वाली ते कोई तब कोई हल पाए हुए सी ट्रैक्टर दे उह नाल ही लै गया, लत्त ही नाल लै गया। मैं उहनूं नकली लत्त तां लवाती पर मैनूं ये लगे कि यार ये जवान जिहड़ा है फौज च होना चाहिए सी, अज ये तुरन वल्लों मताज हो गया। कारण भज्जण नूं जगह नहीं, खेडण नूं जगह नहीं, स्टेडियम पाथियां नाल पत्थे पए ने, स्टेडियम है ही नहीं। सो ये तुहाडी जिहड़ी तमन्ना खेडां वाली वह भी पूरी करांगे, पंजाब नूं दुबारे पंजाब बनावांगे। दोनों हाथ उपर चक के दो नारे ला दिओ, इनकलाब इनकलाब बोले सोनिहाल। बहुत बहुत मेहरबानी, बहुत बहुत धन्यवाद, चाह पानी पी के जायो, बहुत बहुत थोड़ा शुक्रिया। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह, लव यू ऑल, जौंदे वसदे रहो। लोगों को अक्सर कहते सुना है, लोगों को अक्सर कहते सुना है जिंदा रहे तो फिर मिलेंगे, लेकिन इस दिल ने कहा है मिलते रहे तो जिंदा रहेंगे। बहुत बहुत मेहरबानी, धन्यवाद। भारत माता की, इनकलाब इनकलाब, वंदे वंदे। दोस्तों पंजाब के लोगों ने कमाल कर दिया, पंजाब वाले हो तो उसी कमाल कर दिता। वी ऑल लव यू पंजाब। आज जो पंजाब के नतीजे आए हैं ये एक बहुत बड़ा इनकलाब है, पंजाब के नतीजे बहुत बड़ा इनकलाब है। बड़ी बड़ी कुर्सियां हिल गई हैं आज पंजाब के अंदर। सुखबीर सिंह बादल हार गए, कैप्टन साहब हार गए, चन्नी साहब हार गए, प्रकाश सिंह बादल साहब हार गए, नवजोत सिंह सिद्धू हार गए, विक्रम सिंह मजीठिया हार गए। पंजाब के लोगों ने कमाल कर दिया दोस्तों, बहुत बड़ा इनकलाब है ये, बहुत बड़ा इनकलाब है। भगत सिंह ने एक बारी कहा था, भगत सिंह ने कहा था आजादी मिलने के बाद अगर हमने सिस्टम नहीं बदला, केवल अंग्रेजों को देश से भगा दिया और सिस्टम नहीं बदला
तो कुछ नहीं होने वाला। दोस्तों दुख की बात है कि पिछले 75 साल से इन पार्टियों ने और इन नेताओं ने वो अंग्रेजों वाला सिस्टम रखा हुआ था, लूट रहे थे देश को, कोई स्कूल नहीं बनाए, कोई अस्पताल नहीं बनाए, लोगों को जानबूझ के गरीब रखा गया, पूरा का पूरा वही अंग्रेजों वाला सिस्टम चल रहा था। आम आदमी पार्टी ने यह सिस्टम बदला है पिछले 7 साल के अंदर, हमने यह सिस्टम बदला है, हमने ईमानदार राजनीति की शुरुआत की है, हमने लोगों के काम की शुरुआत की है। अब बच्चों के स्कूल बनने लगे हैं, गरीबों के बच्चों को अच्छी शिक्षा मिलने लगी है। बाबा साहब अंबेडकर और भगत सिंह जी का सपना पूरा होने लगा है। लेकिन दोस्तों ये इतना आसान नहीं है, ये लोग सारे मिलके बहुत बड़ी बड़ी ताकतें हैं, बहुत बड़ी बड़ी ताकतें हैं, हम लोग तो बहुत छोटे हैं इनके सामने, बहुत बड़ी बड़ी ताकतें, ये सारी ताकतें मिलके आज देश को आगे बढ़ने से रोकना चाहती हैं। आपने देखा होगा पंजाब में कितने बड़े बड़े षड्यंत्र किए गए, कितना रोज सुनते थे ये पार्टी वाले अपना वोट इसको यहां से ट्रांसफर कर देंगे, इसको यहां से ट्रांसफर, सारे इकट्ठे हो गए आम आदमी पार्टी के खिलाफ, सब इकट्ठे हो गए और इनसे बात कर कहते थे एक ही मकसद है सबका, आम आदमी पार्टी नहीं आनी चाहिए चाहे कोई पार्टी आ जाए, सबका एक ही मकसद था आम आदमी पार्टी नहीं आनी चाहिए कोई भी पार्टी आ जाए। बड़े बड़े षड्यंत्र किए इन लोगों ने, अंत में ये सारे इकट्ठे होके बोले केजरीवाल आतंकवादी है। दोस्तों आज इन नतीजों के जरिए जनता ने बोल दिया, देश की जनता ने बोल दिया केजरीवाल आतंकवादी नहीं है, केजरीवाल देश का सच्चा सपूत है, केजरीवाल सच्चा देशभक्त है। जनता ने अपना नतीजा सुना दिया, जनता कह रही है केजरीवाल आतंकवादी नहीं है, आतंकवादी तुम लोग हो जो देश को लूट रहे हो सारे मिलके। दोस्तों आज हम सब लोगों को संकल्प लेना है, हम सब लोगों को संकल्प लेना है, एक नया भारत बनाएंगे, एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां एक इंसान दूसरे इंसान से प्यार करेगा, मोहब्बत करेगा, कोई नफरत की कोई जगह नहीं होगी उस भारत के अंदर, एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां कोई भूखा नहीं सोएगा, एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां हमारी मां बहनें सुरक्षित होंगी, एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां पे अमीरों और गरीबों के बच्चे को एक जैसी अच्छी से अच्छी शिक्षा मिलेगी, एक ऐसा भारत बनाएंगे। मुझे बड़ा दुख होता है आज आजादी के 75 साल के बाद हमारे बच्चों को मेडिकल की शिक्षा लेने के लिए यूक्रेन जैसे छोटे से देश में जाना पड़ता है। हम एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां पे खूब सारे मेडिकल कॉलेज खोलेंगे, खूब सारे इंजीनियरिंग कॉलेज खोलेंगे, हम एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां से भारत के बच्चों को यूक्रेन नहीं जाना पड़ेगा, पूरी दुनिया के बच्चे भारत में शिक्षा लेने के लिए आया करेंगे, हम एक ऐसा भारत बनाएंगे। आज बहुत सारे लोग मेरे को टीवी में देख रहे होंगे, जो जो लोग मेरे को टीवी में देख रहे हैं, जितनी महिलाएं देख रही हैं, मेरी मां बहनें देख रही हैं, जितने युवा देख रहे हैं, जितने किसान देख रहे हैं, जितने मजदूर देख रहे हैं, जितने इंडस्ट्रियलिस्ट देख रहे हैं, जितने व्यापारी देख रहे हैं, जितने लोग आज टीवी पे मुझे देख रहे हैं, उन सबको मैं कहना चाहता हूं, आप सब लोग, मैं जानता हूं जब आप देखते हो कि किस तरह से नेता और पार्टियां मिलकर देश को लूट रहे हैं, आपके दिल में भी बड़ा दुख होता है, आपको बहुत गुस्सा आता है इन लोगों के खिलाफ, आप भी कुछ करना चाहते हो। आज समय आ गया है, पहले दिल्ली में इंकलाब हुआ, अब पंजाब में इंकलाब हुआ, अब यह इंकलाब पूरे देश के अंदर फैलेगा। जो जो लोग आज ये टीवी देख रहे हैं, सब लोगों को मैं कहना चाहता हूं, सारी महिलाएं आम आदमी पार्टी ज्वाइन करें, सारे युवा आम आदमी पार्टी ज्वाइन करें,
सारे किसान आम आदमी पार्टी ज्वाइन करें, सारे मजदूर, सारे व्यापारी, सारे उद्योगपति, सब आम आदमी पार्टी ज्वाइन करें। आपको लगेगा कि हम क्या कर सकते हैं, एक आम आदमी को लगता है मैं क्या कर सकता हूं, मैं तो बहुत छोटा हूं। आपको पता है कि चरणजीत चन्नी जी को आज किसने हराया है? भदौर से लाभ सिंह उगोके। कौन है ये लाभ सिंह उगोके? मोबाइल रिपेयर करने वाली दुकान में नौकरी करता है। मोबाइल रिपेयर करने वाली दुकान में नौकरी करता है। उनकी माताजी एक सरकारी स्कूल के अंदर सफाई कर्मचारी का काम करती हैं। उनके पिताजी खेतों में मजदूरी करते हैं। ऐसे व्यक्ति ने चरणजीत सिंह चन्नी को आज चुनाव में हराया है। आपको पता है नवजोत सिंह सिद्धू को किसने हराया है? हमारी एक महिला वॉलंटियर है, आम महिला है, आम वॉलंटियर है, जीवन ज्योत कौर। उन्होंने मजीठिया को भी हरा दिया और उन्होंने सिद्धू को भी हरा दिया। तो दोस्तों, आम आदमी बड़ी ताकत है। मैं बार बार कहता हूं, इस आम आदमी को चुनौती मत दो। ये जिस दिन खड़ा हो गया, बड़े बड़े इंकलाब आ जाएंगे, बड़ी बड़ी कुर्सियां हिल जाएंगे। तो आज मैं सब लोगों को, देश के लोगों को आह्वान करता हूं, अपनी ताकत को पहचानो, खड़े हो जाओ। अब इंकलाब लाना है देश के अंदर, समय आ गया है भारत का। 75 साल हम लोगों ने खराब कर दिए, अब और टाइम खराब नहीं करना। सब लोगों को, सब लोग आम आदमी पार्टी ज्वाइन करो। आम आदमी पार्टी कोई पार्टी नहीं है, आम आदमी पार्टी इनकलाब का नाम है। आम आदमी पार्टी भगत सिंह के सपनों को पूरा करने का नाम है। उधर जेकर गल की जाए पंजाब दी राजनीति दे वड्डे चेहरियां दी, तां वड्डे दिग्गज चेहरियां नूं लोकां ने नकारदे होए आम आदमी पार्टी दे हक दे विच वड्डा फतवा दिता है। पंजाब चोन नतीजियां दौरान लंबी विधानसभा हलके तो श्रोमणी अकाली दल दे उम्मीदवार अते साबका मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल हार गए ने। विधानसभा चोणां दे विच हार तो बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह दा पहला बयान सामने आया है। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने ट्वीट करते कहा कि मैं लोकां दे फैसले नूं पूरी निमरता दे नाल स्वीकार करदा, लोकतंत्र दी जित हुई है। पंजाबियां ने भेदभाव अते जात पात तों उपर उठ के वोटां पा के पंजाबियत दी असली भावना दिखाई है, इस लई आम आदमी पार्टी अते भगवंत मान वधाई दे हकदार ने। पंजाब चोन नतीजा दौरान लुधियाना वेस्ट तो कांग्रेस के उम्मीदवार भारत भूषण आशू आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार को हार गए ने। आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार गुरप्रीत बस्सी गोगी ने उन्होंने 7172 वोटों के फर्क के नाल हरा दिता है। बरनाला का हलका भदौड़ सीट भी हॉट सीट के शामिल है। इस हलके तो विधानसभा चोन नतीजों को लेकर जबरदस्त मुकाबला देखने मिल रहा है। भदौड़ सीट से कांग्रेस के सीएम चेहरे के उम्मीदवार और मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी हार गए हैं, जबकि आपके उम्मीदवार लाभ सिंह को 63163 वोटा हासिल हुई ने। श्रोमणी अकाली दल दे सीनियर आगू बिक्रमजीत सिंह मजीठिया दी धर्म पत्नी गिनीव कौर ने मजीठिया हलके तो 56840 वोटां हासिल करके जित प्राप्त की है। अमृतसर दे पूर्वी हलके तो चोन लड़न वाले बिक्रमजीत सिंह मजीठिया नूं इन्हां चोणां दे विच हार दा सामना करना पिया। उधर श्रोमणी अकाली दल दे प्रधान ते डिप्टी सीएम सुखबीर सिंह बादल जलालाबाद सीट हार गए ने। उन्हां नूं आम आदमी पार्टी दे जगदीप कंबोज ने 29024 वोटां दे फर्क दे नाल हरा दिता है। जगदीप कंबोज नूं इस सीट ते 85534 वोटां हासिल होईयां ने, जदों कि सुखबीर बादल 56510 वोटां हासिल करके दूजे नंबर ते रहे ने। विधानसभा सीट रामपुरा फूल तो भी अकाली दल दे वड्डे खंभ कहे जाण वाले सिकंदर सिंह मलूका ते कांग्रेस पार्टी दे साबका कैबिनेट मंत्री गुरप्रीत सिंह कांगड़ अपनी सीट हार गए ने। आम आदमी पार्टी दे उम्मीदवार बलकार सिंह सिद्धू रामपुरा विधानसभा सीट ते 10410 वोटां लैके अपनी जित दर्ज कीती है।
कुल मिला के जेकर गल की जाए तो पंजाब के लोगों ने एक बार आम आदमी पार्टी से भरोसा जताया है तो पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी नू वड्डी लीड दिती गई है। ब्यूरो चीफ जसवीर औलख की रिपोर्ट, NC7 न्यूज। Are you worried about your child's future? Then here is a golden chance to join Doon Senior Secondary Public School for bright future of your child. Best education is provided here with reasonable fee structure, finest environment, well-managed labs of physics, chemistry and biology, special quota classes for plus one and plus two students. Admission open from now for nursery to 9th and plus one in commerce, arts and medical stream. Join Doon Senior Secondary Public School, Karyadwala, District Bathinda. Contact on 94179-40107 and 99884728-57. For your child's bright future and to enhance your child's knowledge, take them to Bhartiya Model Senior Secondary School, CBSE affiliated. Admissions are open from nursery to 12th with medical, arts and commerce stream with affordable fee. Available facilities are fully air-conditioned classrooms, well-educated and cooperative staff, healthy environment for your child's better upbringing, faculty of kindergarten, physics, chemistry and mathematics lab, extracurricular activities like yoga classes, meditation sessions, athletic meet. Admission open, limited seats. Do hurry. For the further inquiry, contact on 01651220279 and 01651221279.